हेलो दोस्तों, SPSS ITI यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज देखते हैं हमारे पास एक सिंगल फेस इंडक्शन मोटर है। इसके बारे में हम देखते हैं फिजिकली और प्रैक्टिकली। स्टेटर, रोटर, वाइंडिंग, पोल्स क्या क्या होते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सिंगल फेस इंडक्शन मोटर में दो पार्ट्स होते हैं। एक तो होता है स्टेटर। दोस्तों, ये हमारा स्टेटर है। ये इसको हम स्टेटर बोलते हैं। ये स्टेटर है और इसके अंदर दोस्तों ये स्लॉट बनी हुई है। 1 2 3 4 5, ये दोस्तों स्लॉट हैं इसके अंदर। दूसरा भाग होता है दोस्तों रोटर। ये हमारे पास रोटर है दोस्तों। ये एक रिंग है, ये भी एक रिंग है। ये है हमारे पास में स्क्विरल केज रोटर, मोटर का वह भाग जो घूमेगा। दोस्तों, इसमें इसके स्टेटर में हम वाइंडिंग करते हैं। ये दोस्तों वाइंडिंग हो रही है और ये वाइंडिंग हो रही है 4 पोलों के लिए। तो इसमें 2 प्रकार की वाइंडिंग होगी, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग और एक रनिंग वाइंडिंग। ये है हमारी स्टार्टिंग वाइंडिंग। ये और ये हमारे पास में स्टार्टिंग वाइंडिंग की कॉइल्स हैं। और ये 1 2 3 और एक 4, ये दोस्तों हमारे पास में रनिंग वाइंडिंग की कॉइल्स हैं। दोस्तों, अब ये इसका जो वाइंडिंग होती है वो पोलों के आधार पर होती है। 2 पोल के लिए वाइंडिंग कर रहे हैं, 4 पोल के लिए कर रहे हैं। दोस्तों, इसमें 1 2 3 4 कॉइल तो स्टार्टिंग वाइंडिंग में है और 1 2 3 4 ही कॉइल रनिंग वाइंडिंग में है। तो दोस्तों, इसमें जो वाइंडिंग की गई है 4 पोलों के लिए की गई है। अब दोस्तों देखते हैं ये इसके अंदर जो ये है हमारा रोटर, ये आखिर घूमता कैसे है। इसके अंदर घूमेगा ये, तो अभी देखते हैं आखिर ये घूमता कैसे है। तो दोस्तों, इसके अंदर हमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनाना पड़ता है, उसके बाद में ये रोटर हमारा घूमता है। तो जब इसमें वाइंडिंग में रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है इसके अंदर, तो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में क्या होता है कि जब हम कभी भी रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के बीच में किसी शॉर्ट सर्किट कंडक्टर को रखते हैं, तो दोस्तों आप देख रहे हैं इसके जो ये रोटर है ये शॉर्ट हो रहा है। इधर से भी रिंग लगी हुई है और एक रिंग इधर से लगी हुई है। तो ये एक शॉर्ट सर्किटेड कंडक्टर का काम करेगी। तो ये कहता है इसका सिद्धांत कि जब हम कभी भी रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के बीच में शॉर्ट सर्किटेड कंडक्टर को रखते हैं तो उसके ऊपर एक टॉर्क उत्पन्न होता है और उसके अंदर जो कंडक्टर है यानी रोटर है वो घूमने की कोशिश करता है। इसी सिद्धांत पर हमारी ये सिंगल फेज इंडक्शन मोटर भी कार्य करती है। दोस्तों, आज हमारे कॉलेज में ये पंखा लगा हुआ था, तो किसी कारण से ये चल नहीं रहा था, तो हमने इसको खोल के देखा। खोलने के बाद हमने इसकी टेस्टिंग करी। ये तार निकले हुए हैं कि कॉइल से कॉइल तो शॉर्ट नहीं हो गई है, या हमारी जो कॉइल है वो स्टेटर से शॉर्ट तो नहीं हो गई है। तो कॉइल से कॉइल तो हमारी शॉर्ट नहीं हुई और ना ही कॉइल स्टेटर से शॉर्ट हुई। इसमें जो क्या हुआ कि एक हमारी वाइंडिंग है वो ओपन हो गई, यानी इसका एक तार फूक गया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये रही दोस्तों आप देख रहे होंगे ये कॉइल हमारी फूक गई है, इसका ये तार टूट गया। ये रहा दोस्तों। तो इस वजह से हमारा पंखा मात्र हुन हुन की आवाज़ कर रहा था और घूम नहीं रहा था।
तो दोस्तों अगली जो वीडियो हम अपलोड करेंगे इसकी कॉइल बनाएंगे, फिर उसे इसमें इसके स्टेटर में फिट करेंगे, उसके लिए बनाएंगे। इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए SPSS ITI यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। थैंक यू।